यह है अराफात का मैदान, इसे हश्र का मैदान भी कहते हैं। कयामत के दिन पूरी दुनिया के लोगों का हिसाब इसी जगह पर होगा। यह मैदान मक्का शरीफ हरम शरीफ से 21 किलोमीटर दूरी पर है और ये अराफात का मैदान 18 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जब पूरी दुनिया से लोग हज करने के लिए मक्का शरीफ आते हैं तो अराफात वाले दिन सारे हाजी इसी मैदान में इकट्ठा होकर इस्तगफार पढ़ते हैं, अपनी गुनाहों की माफी मांगते हैं। और कयामत के दिन यहाँ से लेके मुल्क शाम जो सीरिया में है वहाँ तक ये मैदान एक हो जाएगा।